ये कहाँ रह गया यार? अबे कहाँ रह गया था भाई? कब से कॉल पे कॉल किए जा रहा हूँ, फोन ही नहीं उठा रहा। अबे भाई रास्ते में था यार, देख ली थी मैंने तेरी कॉल, तेरी तरफ आ रहा था, क्यों उठाता? चल ये बता के बुला क्यों रहा था? अबे यार लाहौर चलना है, मैं बोला था बैग वैग पैक करके आ जा, लाहौर निकल जाएंगे कल तक। लाहौर इतनी गर्मी में? ये पागल वागल हो गया क्या यार? गर्मी देख कितनी हो रही है, पैसे वैसे है नहीं, नौकरी है नहीं मेरे पास, मैं नहीं जा रहा लाहौर। तो भाई तुझसे पैसे कौन मांग रहा है? तू सिर्फ चलने वाला बन, तेरे खाने का, पीने का, हगने का, मूतने का खर्चा सब मैं उठाऊंगा। ओ भाई मुझे माफ कर दे, मैं घर जा रहा हूँ अपने, मैं नहीं जा रहा लाहौर। अच्छा बैठ तो सही, कहाँ भागे जा रहा है यार? गर्मी देख यार। ओए इसको रख दे, रुमाल रख, ये तेरे लिए नहीं है, इसको छू, इसको रख दे, छू नहीं इसको। अबे भाई क्या हो गया, रुमाल ही तो है, क्या हो जाएगा? अबे नहीं, अबे मुनीब तो उसको टच नहीं कर सकता। अबे रुमाल ही तो है, तू तो ऐसे बोल रहा है ऐसे मैं पता नहीं कितना गंदा आदमी हूँ। बेटा अब तो तुझे लाहौर जाना ही पड़ेगा। अबे भाई देख मैंने मना कर दिया, मैं नहीं जाऊंगा लाहौर। और एक काम कर, जो तेरे घर में इतनी डस्ट है ना, ये जरा साफ वाफ करवा ले। छींक पे छींक आ जा रही है। और मेरी एक बात और याद रख, अब तो खुद अपने पाँव पे चल के मेरे पास आएगा और मुझे बोलेगा लाहौर चल लो। ओ भाई मुझे माफ कर दो, मुझे छुट्टी दे दो, मैं नहीं जाऊंगा तेरे साथ लाहौर भाई, मैं अपने घर जा रहा हूँ। ओ सुन सुन सुन, ये रुमाल लेता जा, अब ये मेरे किसी काम का नहीं है। अरे भाई बरखुरदार, ये कोई वक्त है घर आने का? 12 बज रहे हैं, 12। ये कोई घर है या? खैर छोड़ो, तुम्हारा वो ससुर आया था निकाह की तारीख लेने, जुम्मे की तारीख दी है मैंने। याद रखो दोस्त है वो मेरा और बिजनेस पार्टनर भी। हाँ ये तो मुझे पता है। तुमने भी जिद पकड़ ली कि अब्बा जान शादी करूंगा तो इसी की लड़की के साथ, हर जगह मेरा नुकसान ही करवाओगे। खैर वो खाना रखा है, खा लेना, खा के सो जाना। अरे उठ, अबे उठ, मुझे लगता है हमारे घर में कोई घुसा है। क्या करें? चुपेंगे और क्या करेंगे? कोई है क्या? एक ही बंदा है, मैं चाहता हूं इसको पीछे से जाके लपेटता हूं। तू यहीं खड़ा रहेगा और एक आवाज नहीं निकालेगा, समझा? अलमारी खोल जल्दी से, बताओ तुझे। मरवा दिया मुझे, 12। एक तो मुझे हर जगह जलील करवाता रहता है, ऊपर से अब ये नई बीमारी शुरू कर दी है, चीख मारने की। निकल दबो। छींक ने मुनीब को इस कदर परेशान कर दिया कि उन्हें हर काम से पहले छींक पे छींक आने लग गई, और यहाँ तक कि इस जालिम छींक ने उनके बाथरूम के दरवाजे पे भी दस्तक दे दी। अब बेचारे इसी कश्मकश में रह गए कि पहले करें या फिर छींकें। अबे जब से तेरे घर से बाहर निकला छींक पे छींक आ जा रही है, छींके ही नहीं रुक रही हैं। डॉक्टर को, हकीम को, सबको दिखा दिया, कोई काम नहीं आया। भाईजान मैंने तुझे मना भी किया था उस रुमाल को हाथ मत लगा, लेकिन तूने सुनी कहाँ मेरी? अबे तो क्या हो गया, एक रुमाल ही तो था, यूज कर लिया तो कर लिया। बेटा सारा गेम ही रुमाल का है। अब कर लिया रुमाल इस्तेमाल, अब इसका कोई सॉल्यूशन बता। हल तो बेटा इसका एक है,
मैंने तुझे कहा था कि लाहौर तो तुझे जाना पड़ेगा, याद है? याद है। और साथ में मैंने तुझे ये भी कहा था कि तू खुद मेरे पास अपने पाँव पे चल के आएगा, ये भी याद है? हाँ ये भी याद है। तो बेटा तेरी इसका इलाज लाहौर में है, यहाँ पे नहीं है। लाहौर? क्यों? ये रुमाल कोई आम रुमाल नहीं है, ये एक बड़े पहुंचे हुए बाबा का पढ़ा हुआ रुमाल है। और उन्होंने कहा था अगर मेरे अलावा कोई भी शख्स इस रुमाल को यूज करता है तो उसे कोई भी बीमारी हो सकती है। तुझे तो फिर छींक की बीमारी हुई है। अबे तो तूने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? कब से मैं छींके जा रहा हूँ, छींक पे छींक आए जा रही है। काम की बात तूने आखिर में बताई है। जल्दी चल चल, जल्दी चल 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 चल। बेटा आप लोग बाबा करामत शाह की फातिहा पे हैं जिनका इंतकाल हो चुका है। क्या बाबा करामत शाह का इंतकाल हो गया? उनका इंतकाल हो गया। मुद्दत को कुछ पूरा नहीं होता मेरी बच्ची का। उन्होंने कहा था 3 दिन का इलाज है, कम वक्त चल पड़े। तू तो गया। तुम लोग फातिहा खानी करो, मैं चलता हूँ। बेटा मैं तो तुझे पहले ही बोला था लाहौर चल लो, लाहौर चल लो, लाहौर चल लो, लेकिन तू मैं लाहौर नहीं जाऊंगा। अब मर गए ना बाबा, अब तेरी छींक नहीं रुकेगी। अबे यार मेरी छींक को रोकना बहुत जरूरी है। जुम्मे को मेरा निकाह है। बेटा जुम्मे को तेरा निकाह है, तू कुछ ना कुछ करिए। कबूल तो कबूली तो बोलना, खाली 2-3 लफ्ज बोलने हैं, बोल दे, निकाह कर ले, बात ही बाद में देखी जाएगी। चल कराची चल यार। चल चल। पूरा नेटा फेंक दिया यार हाथ पे यार। शल्मा बिनते हारून आपके निकाह में है, आपको कबूल है? कबूल है। बेटा शल्मा बिनते हारून आपके निकाह में आई, आपको कबूल है? कबूल है। शल्मा बिनते हारून आपके निकाह में आती है, आपको कबूल है? बेटा बेटा बोल दे कबूल है। बेटा बोल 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 कबूल है, कबूल है, कबूल है, कबूल है, बोल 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 दे बेटा बोल। अरे मौलवी साहब पहले मेरी छींक तो बंद होने दें, फिर कबूल है बोलूंगा ना। कबूल है। नहीं बेटा तुमने वक्त बहुत ले लिया, ये निकाह दोबारा शुरू करना पड़ेगा। हाँ तो चलो मैं शुरू करता हूँ। 8 hours later. सलमा बिनते हारून तुम्हारे निकाह में आई है, तुम्हें कबूल है? कबूल है। सलमा बिनते हारून तुम्हारे निकाह में आती है, तुम्हें कबूल है? मैं जा रहा हूँ। मौलवी साहब बैठे हैं, एक मौका और देते, एक दफा और पढ़ा दें बस प्लीज, लास्ट टाइम। एक दफा? बेटा मैं तेरा 20 दफा पढ़ा चुका हूँ, तू उस पर नहीं माना। ये मौलवी साहब मैं आपको 50,000 रुपए दूंगा, एक दफा और पढ़ा दें प्लीज, एक दफा। हाँ ठीक है हो जाएगा बेटा। इतना पसीना आ रहा है, रुमाल दो, मैं पहले पसीना तो साफ करूँ अपना। अरे मौलवी साहब ये आपने इस्तेमाल नहीं करना था, ये क्या कर दिया? चलो शुरू करो, फालतू बातें नहीं करो बेटा, अब वैसे इतनी देर हो गई है। सलमा बिनते हारून आपके निकाह में आते हैं, आपको कबूल है? कबूल है। सलमा बिनते हारून तुम्हारे निकाह में आती है, तुम्हें कबूल है? कबूल है। सलमा बिनते हारून तुम्हारे निकाह में आती तो कबूल है। आपके निकाह में। अरे मौलवी साहब आपको क्या हो गया? अरे मौलवी साहब क्या हो गया? निकाह तो पढ़ा दें। मौलवी साहब पढ़ा दें। बोले कबूल है। मौलवी साहब बोले कबूल है। कबूल है, कबूल है। मौलवी साहब। सलमा बिनते। हाँ सलमा बिनते हारून तुम्हें। सलमा बिनते हारून को कबूल है, कबूल है, बोले बोले। कबूल है, कबूल है, कबूल है, कबूल है, कबूल है।